अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये आप देख सकते हो अभी हमारे पास थरपारकर में बारिश हुई थी। बारिश बरसने के बाद माल मवेशी के लिए घास वगैरह हो गया है। अभी माल बेचारा भी खुश है। ये आप देख सकते हो बकरियाँ बेचारी घास खा रही हैं और मौसम भी बहुत ठंडा है। अभी हमारे पास सुबह में ज़्यादा गर्मी हो गई थी, अभी माशाल्लाह दोबारा से मौसम ठंडा हो गया है। ये आप देख सकते हो माल मवेशी के लिए घास वगैरह बहुत अच्छा हो गया है। ये है थर की बकरियाँ, आप देख सकते हो। अगर आपको हमारा व्लॉग्स पसंद आए तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मैंने बहुत अच्छे व्लॉग्स बनाए कैमल फार्मिंग, गोट फार्मिंग, बफालो फार्मिंग एंड काव फार्मिंग के हिसाब से, थरपारकर के हिसाब से बहुत अच्छे व्लॉग्स बनाए। आप जाके मेरा चैनल विज़िट कर सकते हो। अगर आपको हमारा व्लॉग्स पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट ज़रूर करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। ये आप देख सकते हो हमारे पास हमारे खेत में ये ट्रैक्टर आए हैं रेत उठाने के लिए। ये रेत का ट्रैक्टर ट्राली भर के फिर जाता है सिटी। ये जो रेत हमारे पास होती है ये सीमेंट में काम आती है, बहुत मुफीद है, बहुत कीमती है सीमेंट के लिए। ये आप देख सकते हो एक इधर ट्रैक्टर खड़ा है, 4 5 6 उस साइड खड़े हैं, ये आप देख सकते हो। अगर आपको हमारा व्लॉग पसंद है तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।